हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में इस सबवूफर का सीनियर साउंड 4 इंची सबवूफर का मैं एक साउंड टेस्ट लेकर के आया हूं। तो कुछ टाइम पहले मैंने इसका जो है पूरा रिव्यू का वीडियो दिया था, उस पर बताया था कि कैसा है कैसा नहीं है, आपको लेना चाहिए कि नहीं अगर आपको होम थिएटर में लगाना है। तो उस टाइम पे मेरे पास कोई भी 4 इंची कैबिनेट का मतलब 4 इंची सबवूफर या स्पीकर का कैबिनेट नहीं था। तो मैंने ओपन में ही जो है आपको साउंड टेस्ट करा के दिखाया था। तो अभी ओपन में इतना ज़्यादा पता नहीं चलता कि साउंड क्वालिटी बेस क्वालिटी कैसा है। तो अभी मेरे पास गैस यहाँ पर ड्यूल का कैबिनेट है। तो कैबिनेट का साइज़ देख सकते हो, 2 सबवूफर के हिसाब से कैबिनेट का साइज़ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए गाइस इसका जो है साउंड टेस्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले गाइस हमारा यूट्यूब फैमिली 6000 का हो चुका है, तो उसके लिए आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना ज़्यादा सपोर्ट दिया। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस साउंड टेस्ट को। तो गाइस यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर दिया है, इसको यहाँ पे रख दिया है गाइस, थोड़ा सा कॉम्पैक्ट जगह यही है, ठीक। और ये देख सकते हो, और इसके साथ लगाया है। तो इसका पूरा वॉल्यूम नहीं खोलेंगे गाइस, क्योंकि ये 30 वाट का है। तो ज़्यादा वॉल्यूम खोल देंगे तो ख़राब हो सकता है हमारा सबवूफर। तो गाइस चलिए इसका आज पता लगा लेते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। मोबाइल भी कनेक्ट हो चुका है, तो करते हैं सॉन्ग को प्ले। और यहाँ पे मैं यूट्यूब लाइब्रेरी की सॉन्ग प्ले करूँगा, नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा। और अगर आपको हिंदी में सुनना है तो आप इंस्टा पे जाके सुन सकते हो। तो एक स्पीकर का पहले करते हैं। तो गाइस ये था इसका क्वालिटी वाला साउंड टेस्ट। तो इसमें इसका क्लियरिटी कैसा है, ट्रैवल मिड ये सब कैसा है, तो आपको मालूम चल गया होगा। अभी गाइस ये फुल रेंज पे चल रहा है, कोई भी क्रॉसओवर नहीं लगा हुआ है। वैसे ये सबवूफर है तो ये चलेगा ओनली बेस पे। तो उस पर कैसा परफॉर्म करेगी वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। तो ये जितने भी सॉन्ग मैंने प्ले किए ये फुल रेंज पे था, और इन सॉन्ग्स का जो क्वालिटी रहता है बढ़िया रहता है। तो इससे जो है ये स्पीकर या सबवूफर का कितना लाउडनेस कैसा है, क्लियरिटी कैसा है, वो सब मालूम चलता है। अभी कुछ डीजे सॉन्ग में प्ले करता हूँ। तो गाइस अभी कुछ हार्ट पंच वाला सॉन्ग प्ले करता हूँ मैं, और मोबाइल को दूर रख दिया है ताकि जो है इसका दूर से भी कैसा आता है वो भी आपको मालूम चलेगा।
तो गाइस ये था इसका एक ओवरऑल साउंड टेस्ट। तो अभी बात करते हैं कि साउंड क्वालिटी कैसा है, बेस कैसा है। तो गाइस अगर मैं सीधे कहूँ तो अभी ये फुल रेंज पे चल रहा था, तो सारे जितने भी फ्रीक्वेंसियाँ होती है निकल रही थी इन दोनों में से। तो अगर आप फुल रेंज पे चलाना चाहते हो तो उस टाइम के लिए ये दोनों मतलब ये सबवूफर सही है। लेकिन दिक्कत ये है कि गाइस ये सबवूफर है, ठीक, और सबवूफर को यूज़ किया जाता है बेस के लिए, ओनली बेस के लिए। कोई मिड या ट्रैवल के लिए सबवूफर नहीं यूज़ करता, ये आप लोगों को भी मालूम रहेगा। तो जब आप इन पे ओनली बेस देते हो गाइस, तो जैसे कि मैंने कहा इसका कोन इतना जो है बढ़िया नहीं है, और ये जो सराउंडिंग है बहुत पतला है, ठीक। तो इस वजह से क्या होता है कि जब आप इनको ओनली बेस पे या फिर होम थिएटर पे लगाओगे तो गाइस उतना मज़ा नहीं आएगा बेस में। जो डीप बेस होता है उतना अच्छा ये नहीं निकल पाता है। मैंने जो है होम थिएटर में भी लगा के देखा है इनको, तो ओनली बेस पे या होम थिएटर पे इनका परफॉर्मेंस इतना बढ़िया मुझे नहीं लगा जितना कि फुल रेंज पे इनका परफॉर्मेंस मुझे बढ़िया लगा। तो ओनली बेस पे अगर आपको चलाना है या फिर होम थिएटर पे आपको लगाना है, इसके लिए आप कोई सबवूफर ढूंढ रहे हो तो मेरी तरफ से ना है, अब इनको मत लगाना। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।